हेलो एवरीवन, वेलकम टू जे&के जॉब्स कॉर्नर यूट्यूब चैनल। आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा यहाँ पर ये एक नोटिफिकेशन आया है, तो इसमें कंप्लीट आपको डिटेल मिलेगी। टाइपिंग टेस्ट और सीबीटी एग्ज़ाम जो होगा उसके रिलेटेड। यहाँ पर डायरेक्टोरेट ऑफ लाइफ लॉन्ग लर्निंग, यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर, यहाँ पर इंटरव्यू जो हुआ था जिन कैंडिडेट का 12 अगस्त 2021 को डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए। यहाँ पर रिटन टेस्ट ऑब्जेक्टिव टाइप होगा, कंप्यूटर नॉलेज के रिलेटेड क्वेश्चन होंगे। इसके अलावा टाइपिंग होगी। 4 अक्टूबर 2021 को 3 बजे डायरेक्टोरेट ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एंड सपोर्ट सिस्टम, मेन कैंपस, यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर, हज़रत बल, श्रीनगर। ये लोकेशन जो है वेन्यू। तो इसमें एक ही पोस्ट है डाटा एंट्री ऑपरेटर की। डाउनलोड करने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड किया गया है। इसी तरीके के हर एक अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें।